सतनाम वाहे गुरु साहिब जीओ। बिलावल महला पंजवां। राख लिए अपने जने आप, कर कृपा हर हर नाम दीनो, बिनस गए सब सोग संताप। राख लिए अपने जने आप, कर कृपा हर हर नाम दीनो, बिनस गए सब सोग संताप। रहा गुण गोविंद गावो सब हरजन, राग रतन रसना आलाप। कोट जन्म की तृष्णा निवरी, राम रसायन आत्म त्राप। चरण गहे शरण सुखदाते, गुर कै बचन जपे हर जाप। सागर तरे परम पै बिनसे, कहो नानक ठाकुर परताप। चरण गहे शरण सुखदाते, गुर कै बचन जपे हर जाप। सागर तरे परम पै बिनसे, कहो नानक ठाकुर परताप। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जुगो जुग अटल तन तन गुरु ग्रंथ साहिब जी। गुरु पातशाह जी दी अजीम अपार बख्शिश। शाम समय सत्संगत दा समा इपल असी प्राप्त कीते ने। गुरु हजूरी नूं माणदे आ कीर्तन आप सरवण कर रहे सी। हुण समा है गुरु शब्द व्याख्या दा। लड़ीवार गुरबाणी व्याख्यान मुसलसल असी शाम समय करदे आ। इस कॉन्टीनम दे विच राग बिलावल है। महला पंजवां। गुरु अर्जन पातशाह नानक जोत दा पंजवां जामा, पंजवां शरीर जिसने नानक जोत नूं कैरी कीता, उन्हां द्वारा उचरित कीती गई रचना है। दो पद्यां दा वाक है। रहाओ ते पद तों असीं विचार दा आगाज़ कर रहे हाँ। सब जिक्र करदे ने, राख लिए अपने जने आप, कर कृपा हर हर नाम दीनो, बिनस गए सब सोग संताप। रहाओ राख लिए अपने जने आप। बंदे दे अंदर बेगानगी जो है ये डिवेलप हुंदी है जीवन दी सेंस दे नाल ही, क्योंकि कुदरत इस सारे यूनीवर्स विच्चों कुछ तत् चकदी है जिन्हों असी लाइफ एवोल्यूशन कहने हाँ। तो मेनली फाइव एलीमेंट्स एंड इन डीट देर आर सो मैनी डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स दे ऑल एक्चुअली गेट सम एवोल्यूशन और इवॉल्विंग इफेक्ट एंड लाइफ स्टार्ट हैपनिंग। जिंदगी कटत हो जाती। हूँ यह है कि मिट्टी हवा पानी ये सब जो आले दुआले दिसदा है उहदा ही रूप आया, पर यह कहिंदा मैं वखरा हाँ, मैं वह नहीं हैगा, ये बेगानगी है। ये भी मदर नेचर दे ला विच आ, मतलब मेर तेर वो हो रहा है, मैं हो रहा, मैं ना तो वखरा हाँ। इनकलूड करन दी बजाय एक्सकलूड करके देखना। जीवन भर जे असी देखिए ना, तो समस्यावां इत्थे खड़िया ने, होर किते नहीं गईयां। आ मेरा आ, आ बगाना आ, आ मैं आ, तू है, इसे सारे दे विच। ये छोटे पद्धर ते लै लईए अपने आले दुआले दे विच, इसनों असी सीधे तौर ते हंडाने आ। जदों जैलस ये इमोशन साडे अंदर आउंदा है, ईरखा
ਦੁਆਇਖ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋਰ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਨੀਮਿਟੀ ਹੇਟਡ ਇਹ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਰੂਪ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਦੋ ਜਹਿਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਘੁਲਦੇ ਹਾਂ ਘਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇ ਆਈਡੀਅਲ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤਾਂ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਵਾਕ ਨੇ ਪ੍ਰਾਣੀ ਕਿਆ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਤੇਰਾ ਜੈਸੇ ਤਰਵਰ ਪੰਖ ਬਸੇਰਾ ਕਿ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪਿਆ ਬੰਦੇ ਨਾ ਕੁਝ ਤੇਰਾ ਨਾ ਕੁਝ ਮੇਰਾ ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖੇਡ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਜੀਵਨ ਦਾ ਇਹਨੂੰ ਮਾਣ ਲੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮਾਨਣ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰਫਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਹਦਾ ਤਰੀਕਾ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਵੀ ਲੈਟਸ ਰਿਨਾਊਂਸ ਦਿਸ ਵਰਲਡ ਦ ਵਰਲਡ ਵੀ ਆਰ ਲਿਵਿੰਗ ਐਜ਼ ਅ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗ ਸੋਸਾਇਟੀ ਕੰਮਕਾਰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਆਰ ਪਰਿਵਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀਆਂ ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰਿਨਾਊਂਸ ਇਟ ਜੰਗਲ ਵੇਲੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਉੱਥੇ ਰਹੋ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਮੇਰ ਨਾ ਤੇਰ ਨਾ ਆਪਣਤ ਨਾ ਬੇਗਾਨਗੀ ਸਭ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਸਾਰੇ ਕਾਸੇ ਤੋਂ। ਪਰ ਉਹ ਧਰਮ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸਫਰਿੰਗ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਪੱਗ ਉੱਪੇ ਤਾਣਾ ਆਪਣਾ ਕੀਆ ਕਮਾਣਾ ਅਲਮਲ ਖਾਈ ਸਿਰਛਾਈ ਪਾਈ ਮੂਰਖ ਅੰਧੇ ਪੱਤ ਗਵਾਈ। ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਗਨ ਫਿਰਤ ਜੋ ਪਾਈਐ ਜੋਗ ਬਨ ਕੋ ਮਿਰਗ ਮੁਕਤ ਸਭ ਹੋਗ। ਬੰਦੇ ਨੇ ਸਭ ਕਾਸੇ ਨੂੰ ਤਿਆਗਿਆ ਬਸਤੀ ਤਿਆਗ ਦਿੱਤੀ ਬਸਤੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਚਲੋ ਆਰ ਖੁਰਾਕ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਖਾ ਰਿਹਾ ਬੰਦਾ ਪਰ ਲਿਬਾਜ਼ ਬਸਤਰ 'ਤੇ ਪਾਉਂਦਾ ਨਾ। ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਮਸ਼ੀਨਾਂ 'ਚੋਂ ਬਣ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਆਪਣਾ ਤਰੀਕਾ ਸੀਗਾ ਖੱਡੀਆਂ ਨਾਲ ਲੋਕ ਬੁਣਦੇ ਸੀਗੇ ਇੰਨੇ ਬਸਤਰ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਪਰ ਸਟਿਲ ਸਰੀਰ ਦਾ ਕੱਜ ਸੀਗਾ ਮੌਸਮ ਦੀ ਮਾਰ ਤੋਂ ਬਚਾਅ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਸਾਧਨ ਸੀਗੇ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਸਭ ਕੁਝ ਹੀ ਛੱਡ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਬਸਤੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਜਿੱਥੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਵਸੇਬਾ ਆ ਤਾਂ ਜੰਗਲ ਵੇਲਿਆਂ 'ਚ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੌਣ ਕੱਪੜਾ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਾਏਗਾ। ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਕੰਧ ਮੂਲ ਚਲੋ ਖਾਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਪੱਕਾ ਆ ਕਿ ਕੱਪੜਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਜੰਗਲ ਵੇਲਿਆਂ 'ਚ ਬੰਦਾ ਨਗਨ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਆ ਮੌਸਮ ਦੀ ਮਾਰ ਵੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਭ। ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਗਨ ਫਿਰਤ ਜੋ ਪਾਈਆ ਜੋਗ ਤੁਰੇ ਫਿਰੋ ਨੰਗੇ ਜੋਗੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਣ ਜਾਓਗੇ। ਉਸ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਮੌਂਕ ਐਜ਼ ਏ ਬੈਰਾਗੀ ਤਿਆਗੀ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਂਡ ਦੈਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਕੰਸੀਡਰ ਆਵਰ ਸੈਲਵੇਸ਼ਨ। ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ ਜੀ ਸਿੰਘ ਫਿਰ ਤਾਂ ਭਾਈ ਸੈਲਵੇਸ਼ਨ ਮਿਰਗਾਂ ਦੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਕੋਈ ਤਸੱਵੁਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਣ ਦਾ। ਫਿਰ ਇਹ ਹੈ ਜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤਨ 'ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਤਾਂ ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਜੁੱਤੀ ਤਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪਾਏਗਾ ਫਿਰ ਉਹ। ਅਤੇ ਜੇ ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਜੁੱਤੀ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜੰਗਲਾਂ ਵੇਲਿਆਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਹਰ ਘਰ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹੀਆਂ ਪਾਟਣਗੀਆਂ ਕੰਡੇ ਕੰਕਰ ਲੱਗਣਗੇ ਅਤੇ ਖੂਨ ਨਿਕਲੇਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਏਗਾ। ਜਬ ਦੇਖੋਗੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਅਫਰੀਕਨ ਮਬਾਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਸਰ ਜਾਂਦੇ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜੋ ਫੈਮਿਲੀਅਰ ਨੇ ਉਸ ਉਹਨਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਪੁਰਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਵਗੈਰਾ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਮੋਸਟਲੀ ਉੱਥੇ ਸ਼ਿਪ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਔਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੱਪੜੇ ਤਾਂ ਪਾਉਣ ਲਈ ਮੁਯੱਸਰ ਅਕਸਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਹ ਵਿਚਾਰੇ ਲੱਭਦੇ ਨੇ ਉਹਨੇ ਸ਼ੂਜ਼। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪ੍ਰਿਜ਼ਨਰਸ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਉੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਸਰਵ ਕਰਨ ਲਈ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲਾਓ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਮਤਲਬ ਮਿਨੀਮਮ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਸਟ ਫਿਊ ਡਾਲਰਸ ਮਤਲਬ ਨੋਟ ਈਵਨ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਿਨੀਮਮ ਵੇਜਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੇ ਕਰਨੀਆਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ $2 ਹੁੰਦਾ ਆਵਰਲੀ ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਰੱਖਣਾ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਖਾਲੀ ਦਿਮਾਗ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਘਰ ਆ ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਖੁਰਾਫਾਤ ਕਰਨਗੇ ਕੋਈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ ਕੁਝ ਉਹ ਆਪਣੇ ਉਸ ਅਰਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਬਟੂਏ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਾਲਿਟ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਝ ਪਰਸਨਲ ਚੋਇਸਿਸ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਖਾਣ ਲਈ ਕੁਝ ਕੰਟੀਨ ਵਗੈਰਾ ਤੋਂ ਅਤੇ ਕੁਝ ਫਿਰ ਉਹ ਡੋਨੇਟ ਕਰਦੇ ਨੇ
उन्होंने प्रेरिया जाता है भी डोनेट करो, तो फिर डोनेशन जिहड़ा उन्होंने लगता भी हार्ड आ तो फिर बयान कर दे एक्चुअली ये अंदर कंपैशन डिवेलप होएगा, कंपैशनेट होवोगे। जो फिर वो उसनों डोनेट कराते हैं तो कराते हैं क्रिसमस के नेड़े जाके, उन्होंने दिनों कुछ क्रिश्चन ऑर्गेनाइजेशन जिमें सैलवेशन आर्मी वाले हो रहे भी काफ़ी इनवॉल्व हो जाते हैं उत्थे, तो फिर उत्थे उन्हां तो कुछ डोनेट लिया जाता, वो फिर कुछ रकम होर मैच की जाती बाहरों, तो फिर उत्थे लिया के उन्हां दे उस मनी दे नाल जिहड़े डोनेशन करते हैं उहदे नाल शूज़ जिहड़े अफरीकन ममालिक ने या गरीब थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ ने उन्हां लई खास करके बच्चियां लई फिर शूज़ जिहड़े ने वह पैक करवाए जाते हैं उन्हां तों डब्बे, फिर कई दिन बैठ के उत्थे डब्बे पैक करते हैं, शूज़ पैक करते हैं, उन्हां दे उत्ते स्टिकर लगाते हैं, इस तरीके नाल सारा कुछ करते हो। तो इहदा मुख कारण तो यही होंदा कि बच्चियां दे शूज़ जदों एक फैमिली दी सेंस आवे इन्हां दे विच, यू नो डीप लैवल ते साइकोलॉजिकली इफेक्ट होंदा कि पता लगे ये जेल च रहना जिंदगी नहीं है, बच्चियां च रहना जिंदगी है, परिवार च रहना जिंदगी है। बड़ा मैं कई बार देखना कमाल दे प्रोग्राम्स होंदे कई बार बनाए होंदे उत्थे रिसोर्ट्स ऑफ जस्टिस जो रन करते, माई गुडनैस माइंड ब्लोइंग, पता सोचता है वाकया च भाई ब्रेन लाया किसी ने, किसी ने बड़ा दिमाग यूज़ किया। खैर जी बेनती कर रहे उत्ते फोकस करिए उद्दे कि उस ममालिक अंदर जिते इन्नी गुरबत है, हालांकि कपड़ा उत्थे भी मुयसर है पर पैर च जुत्ती नहीं मुयसर। साढ़े सज्जन है तो कहते कि मैं शिप पर काम करता, तो जो जाना उत्थे किते तो शिप तो बाहर निकलना तो उत्थे बहुत गुरबत, तो लोगों ने भज भज के पैना मंगण वास्ते कुछ ना कुछ। तो कहते एक चीज़ आया मैं तू लै लै शूज़ मेरे, पर गल यह है भी मेरे तो पैर छोटे छोटे ने, तेरे पैर ही एडे वे ने, यह फिट नहीं आने। कहते सोके आई हैव द सोल्यूशन, सोल्यूशन की है कहते शूज़ ले अगला हिस्सा सारा कटता सामने तवें करके कट ला के पैर बाहर कट दे, एटलीस्ट कुछ हिस्सा तो पैर का बचेगा, कुछ हिस्सा तो रहेगा वो जो है उन्होंने कंकर वजने बंद हो। पर जिहड़ा बंदा इंटेंशनली इस तरीके नाल समाज छड्ड गया, संसार दा रिनाउंस कर गया, वह फिर नंगे पैरी जंगलों में तुरिया फिरदा। पग उपे ताणा, पग उपे ताणा, नंगे पैरी जंगलों में फिरना भगती मान ली गई है, ये बड़ी वड्डी भगती है। सब कहिंदे इहदे च कोई भगती नहीं गी, अपना किया कमाणा, अपने कीते नूं आप ही फायल लगिया, खून निकलेगा तंग होएगा, पग उपे ताणा अपना किया कमाणा। जे किते आखिरकार पेट की अग बुरी है, बंदा रोटी का त्याग कर सकता, भुख का त्याग किवें करेगा, वो जोर पाए तो फिर कितने बस्ती मंगण जाता है, अल मल खाई, अल मल कितों बाहरों कुछ कंध सुआ पा ली सिर दे विच। हुण इहदा कारण भी ये भी एक बड़ा वड्डा अपने आप दे रिचुअल कि मैं इस शरीर नूं साह मनना आ, मैं मिट्टी मनना आ, मैं मिट्टी मली जाना है, तो मिट्टी है, तो मिट्टी है, मिट्टी मिट्टी जो बन के आया ना भगती नूं कहा गया। सब कहिंदे सिरछाई पाई मूर्ख अंधे पत गवाई, इस मूर्ख ने अज्ञानता दे वास अपनी पत गवा ले, इज्जत ही रोल लई, मनुख होण दा तवाजन ही जिहड़ा है चला गया। पर जो मनुख आ मनुख सुखी है, उन्हां दा तर्क इह हुंदा है कि मनुखां दी दुनिया जाके वेखो, चलो असीं ते पत गवा ली अपनी, असीं ते बरागी बन गए, असीं ते छड्ड दित्ता सारा कुछ, पर मनुख दी हालत वी ते देखो ना, जो मनुख परिवार विच बैठा है, परिवार विच बैठा क्रूजी जा रहा है, मतलब इको छत हेठ बैठे एक दूजे नूं नफरत तो बिना कुछ भी नहीं दे पा रहे, इको ही अपने आप नूं बंदा एक कलैन का हिस्सा मनदा है, बरादरी का हिस्सा मनदा है, उत्थे उत्थे देखो कैसियां तंदां एक दूजे नूं खिचियां जा रही, अजीब हालत है। सो इस सारी हालत चो किवें निकलिया जाए, इहदे च इह है बंदे की मेर उहनूं समझ आवे, तो जिहड़ा मेर तेर का रूप आ बेगानगी का रूप आ वो इहदे चो कटे, अदरवाइज़ बंदा पराई तात लै के, पराए साड़े लै के, परायां दे नाल ईरखा दुआख लै के, परायां दे नाल झगड़े लै के तुरिया फिरेगा। तो पराए कोई बाहर नहीं, अपने नाले दुआले ने पराए उहदे, जिन्हों अपने पराए बना के बैठा हो। इत्थे महाराज ने बयान किया तू एक कम कर सकता है, संगत करिया कर। आ शब्द असी व्याख्यान उस रूप में लैके जाना, पर मैं शब्द का प्रमाण दे रहा, बाणी महाराज बयान करते बिसर गई सब तात पराई,
मेरे अंदरों पराई तात विसर गई। महाराज अपने तो टुका के सानू समझाउंदे, कदों विसरी? विसर गई सब तात पराई, जब ते साध संगत मोहे पाई। जदों दी मैं सतसंगत प्राप्त कीती है, जदों दा मैं इहो जी महफिल का हिस्सा बनिया वा, जिथे कुछ इस तरह की सोझी वंडी जा रही सी, मेरी सुरत ने उहदी खुराक खा ली, मेरी सुरत ने उस किस्म का फूड इनटेक कर लिया। क्या बिसर गई सब तात पराई, जब ते साध संगत मोहे पाई, ना को बैरी ना है बेगाना। मेरे लिए वैर ते बेगानगा बेगानापन कटिया। ए ओ रूप आ जिथे जाके बंदे नूं अपने आपे की समझ आउंदी है, हू एम आई, मैं कौन हाँ। मैं दूजे तो तोड़ के अपने आप नूं जिन्ना वेखांगा उन्ना ही दुखी होवांगा, जे दूजे नाल जोड़ के वेखांगा फिर पता लगेगा हाँ मेरा ते तां दर्द ते सांझ आया, मेरा ते तां दुख भी सांझ आया, सुख भी सांझ आया, मेरी ते दी लोड़ भी सांझी है। इतों फिर बंदा दूजे की पीड़ा नूं आप महसूस करता है, मनुख होण दा अहसास उस पैदा होंदा है। फिर बंदा अपने फरजात नूं उन्हां नूं तरजीह देना शुरू करता है, मेरी की ड्यूटी है, लैट्स फुलफिल दैट वन, नॉट वट अदरस आर डूइंग फॉर मी और वट अदरस आर एक्चुअली वट अदरस आर नॉट फुलफिलिंग माई एक्सपैक्टेशनस। नो, ये चीज़ां फिर बॉदर कट कर दियां ने, ये आपे नाल रिलेशन है, ये है असल अपन की उस तंद नूं पकड़ लेना। महाराज ने आज वो बचन लिखिया आया, कह लगे राख लिए अपने जने आप, उस प्रभु ने रख लए अपने जन आप, जिन्होंने अपने बनाया उन्होंने आप रख लिया, तो अपना बनाने लिए तैयार बैठा आ। जे बाणी ने रब जी तू है मेरा माता, तू मेरा बंधप, तू मेरा प्राता, तू मेरा राखा सबनी थाई, ता पो केहा काढ़ा जियो। तू मेरा माता, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा पिता रूप है, तू मेरा माता रूप है। हुण आप कदी देखोगे कि आपने जरूर एक्सपीरियंस किया होगा इन्हां चीज़ां नूं, माँ बाप का रोल बड़ा क्रिटिकल रोल हुंदा है। क्रिटिकल इस करके हुंदा क्योंकि जिहड़ा रोल वो प्ले करते, जिहदे नाल प्ले करते, जिहदी वैल बीइंग वास्ते, जिहदे भले लई करते, उहनूं पसंद नहीं आउंदा। वह कहिंदा भी जो जे कोई मेरा एनमी है बड़ा वड्डा तो बस यही है, और तो कुछ भी नहीं। तो यह भी सच है, उन्हां तो बिना गुजारा भी नहीं, उन्हां तो बिना जीवन भी नहीं चल सकता, क्योंकि पनपदा ही जीवन उन्हां करके है। अदरवाइज जिहड़े लोग कितें फोस्टर केयर च पलदे ने, जाके देखो हालत की है। बंदा कहिंदा भी माई गॉश, कैनेडा अमेरिका के मुबारक की तुसीं हालत देखो। असीं जो चाइल्ड अब्यूज रिलेटिड डाटा पढ़ते हाँ सब चीज़ा, कई बार हुंदा साढ़े इत्थे इटोपिको च ही फैमिली है, तो बेटा लड़ पे बाप नाल, लेट नाइट करफ्यू उसने लगाया, उन्हें कहा भी इन्ने बजे तो बाद नो इट्स नॉट अलाउड। तो वह कहिंदा भी तू कौन हुंदा मैनूं रोकण वाला, इट्स मी एंड माई लाइफ। अच्छा, वह कहिंदा यू एंड योर लाइफ, सारी लाइफ मैं देती अपनी हुण तक, तैनूं इत्थे इस तक लियाउण लई, यू आर सेइंग जस्ट यू एंड योर लाइफ। अच्छा हाँ, ओ बाप ने थोड़ा डिसिप्लिनरी मैजर्स लिया, कहते नो नो इट्स नॉट अलाउड एट ऑल। कहिंदा ओके, वो कहिंदा तू जा नहीं सकता किसी कीमत ते। नहीं, उन्हें कॉल करती, अथॉरिटीज आ गई, कहते जी की मसला की है? कहते मसला है भी मैंने जान नहीं दे रहा। वो कहते फादर कहते नहीं नहीं कोई गल नहीं जा सकता, पर गल ये है भी इन को भी जाना है तो फिर जाए, फिर मुड़ के नहीं आएगा इतने। नो नो, ऑफिसर से सियाना सेगा, वो उन्हें बेटे नूं कहिंदा कम विद मी किड, लै गया। कह लगा कितने जाना है? कह लगा फ्रेंड के घर। कहिंदा फ्रेंड के घर तो लै जाऊंगा मैं तेनों, पर हाउ लोंग फ्रेंड इज गोना एक्चुअली टेक केयर? कहिंदा हैव नो क्लू। कहिंदा आस्क देम। उन्हें अपने फ्रेंड नूं पूछा, वो कहिंदा भी मित्रा गल है भी जे आना है तो तू घंटे दो घंटे वास्ते आ जा, पार्टी पूर्टी तो ठीक है, बट यू कैन नॉट स्टे हेयर, माई पेरेंट्स नोट आर नोट गोना अलाउ इट। ओहो, फिर कहिंदे भी एक होर जगह भी हैगी है कि ये कहते शैल्टर, कहते नेड़े ही इतने, यू कैन गो देयर। तो वो फादर ने बाद दस्या, कहते एकदम मुंडे दी अखां एकदम चमक आ गया, सच आई कैन गो देयर? कहते यस। कहते लेट मी शो यू। कहते उन्हें बिठाया गड्डी च, लै गया। कहते देख सज्जना रहेगा इतने,
जो शैल्टर की हालत देखी उन्हें अंदर वड़द्या नाल भी आ की बनया सारा का सारा, वो तो कहें भी ओके मैं तेन जो कुछ समान वगैरह चाहिए मैं घरों तेन मैं लिया देंगा, यू कैन स्टे हेयर, यू कैन एक्चुअली आई कैन रिक्वेस्ट दैम, दे कैन मेक योर एंट्री एंड यू कैन स्टे देयर। कहते नो नो प्लीज टेक मी, आई कैन नॉट एक्चुअली स्टे हेयर। कहते देख लै करी होर, इट्स ओके, आ गया वापस कोई तो आ के कहते आई एम सॉरी डैड। कहना हालांकि साडा दिल धड़के भी इस तरीके की होया, कहते इट्स ओके, बाद ऑफिसर ना गल हुई, कहते इट्स ओके ठीक है, कुछ होर गल्ला भी हुई इस रूप। पर मौलिक गल की है कि माँ बाप का डिसीजन बहुत आए तो बच्चे पसंद नहीं आता। इवन ये तो मैं व्डे हो गल की, छोटे हो बच्चे की गल करिए कि कोई चोट फेट लग जाए, सपोज बच्चा साढ़े ही लवाले छोटा रहा, तुम उन्होंने कहो मैं दवाई ला लगा तेन, वो कह नो वे डोंट ईवन कम नीयर टू मी। पर सच ये है वो राखा है, वह सेवियर आ, उन्होंने पता मेरी ड्यूटी है, मैं मदर नेचर ने रोल दिता है, मैं मंग के लिया आ, आई हैव टू डू इट। हुण इन बिन जिहड़ी वो करतारी हस्ती है वो ते मदद करन लई तैयार आ। इत्थे ए है कि मोह हुंदा है, मोह बहुत जोरावर एक इमोशन आ जिहदे च बंदा कहिंदा वी नहीं नहीं मैं फोर्सफुली तैनू खवाउणा ही खवाउणा, मैं फोर्सफुली तेरी टेक केयर करनी करनी है। करतार दे मसले च ए है भी उसने एक अटोनमी डिवेलप की है, एक बड़ा आजादाना उहदा हुक्म आ, वो कहिंदा कोई गल नहीं जे तू अजे चाहुंदा है कि मैं मनुख बन के भी मिट्टी च रुलना है, गो अहेड, मैनू कोई काली नहीं हैगी। क्योंकि जुड़ जुड़ विछुड़ा, विछुड़ जुड़ा, पता नहीं किन्नी वारी तत् जुड़े, किन्नी वारी उखड़े, किन्नी वारी अगे जुड़ने उखड़ने, कीप ऑन मूविंग, हो जाएगा। ये जड़ा आ ये मन्यूर जड़ा जिन्नी देर तक उस लैवल ते फल नहीं बनता, रसदायक नहीं होंदा, उन्नी देर तक चल नहीं जाते। असं देखते हैं ना मन्यूर ही है, मिट्टी है जिहड़ी फल विच ते फुल विच कन्वर्ट होंदी है। पर जे मन्यूर कहिंदा नहीं मैं मन्यूर ही रहना, वह कहिंदा कोई गल नहीं मन्यूर रहन दे तूं, इट्स ओके। पर जिहड़ा मन्यूर कहिंदा ना मालक मैनू फल बना दे, मैनू फुल बना दे, मैं तेरे दर ते परवान पैना चाहुंदा वां, ते इत्थे जा के ना मैं पहले जिहड़ी बेनती कीती संगत ते गुरु दा रोल आ जांदा। गुरु विजन जिहनूं असीं इंग्लिश लैंग्वेज च मैंटरिंग कहिंदे आ, टीचर जिहड़े हुंदे ना बेसिकली वो मैंटर हुंदे ने, मास्टर मैंटरिंग करदा है। बच्चा क्लास जाता है, टीचर दो चार मिनट की प्रेजेंटेशन देता है, अखा च विजन पा देता है, तू की बनना है, तू की होना है। बच्चे नू बिल्कुल जिवें वो हाथ च धनुष फटदा है, तेनू पुछदा की है भाई तेनू की दिसदा, वो कहिंदा भी दरख्त दिस रहा, पत्ते दिस रहे ने, उत्ते एक छोटी जी चिड़ी दिस रही है, वो कहिंदा इट्स ओके लीव इट। वो कहिंदा तेनू कोई दिस रहा, कहिंदा चिड़ी है कोई टाणियाँ ने, कहिंदा छड़ दे। तीजे नू तेनू कोई दिसदा, कहिंदा जस्ट आई कैन सी ओनली द आई, नथिंग एल्स, अख ही दिसदी है बस, वो कहिंदा बस। उन्हें पहचान होंदी, वो कहिंदा तैयारी हो गई है, इसनों उस लैवल ते लैके जाना है। सो ये मैंटरिंग है जिथे जाके गुरु अपना रोल प्ले करता। गुरु कहिंदा ओए तू मिट्टी च नहीं रुलना, तू नूर का हिस्सा आ, फिर वो अपने आपे दे उत्ते काम करन लग जांदा है। फिर आले दुआले तो थपेड़े पैंदे ने वाशना दे, क्रोध दे, तृष्णा दे, ईरखा दे, द्वैख दे, वाश लालच दे, हर तरह दे। और फिर कहिंदा नहीं मैं इहदे च थोड़ा रुलना आ, मेरी मंजिले मकसूद हो रहा। इत्थे बाबा जी बयान करदे ओ है राख लिए अपने जन आप, उन्हां दा फिर राखा बन जांदा, वो आप कवच बन जांदा। वो कहिंदा भी ना तैनू हुण किवें कोई गल पो सकदी है, जिन्नी भी बदी है बदफैलीयत आ, जितने भी गुनाहगिरीयत आ, जितने भी पाप बिरती है, इन्हें तुहाडी मत च रहना है। पर यह मत पापां कै संग, जिथे मत दे दरवाजे ही बंद हो गए उस पास्यों, पिनो ये चीज़ा आ ही नहीं सकदियां, परसीव नहीं करना, थॉट ही नहीं अंदर लैके जाना, मत कित्थे पनपेगी। तो यह तां आ जदों रूप आप रख आया साड़ी स्रोत ते सुरत दे दरवाजे ते खड़ गया, आख है उन्हें इस तरीके नाल चीज़ां नू जिहड़ा आ फिल्टर करना शुरू किया। वो कहिंदा नो नो ये चीज़ां चाहिए दियां नहीं गियां, लीव दैम, ये चीज़ां है ही नहीं गियां। जिवें रूमी की कई बार मैं एक जगह ते उहदी
प्रेयर पढ़ता हाँ दीवान होता एक रिटन बड़ा उमदा किताब च आया मल्टीपल लैंग्वेज ट्रांसलेट होया हो तो उसनों एक शख्स पूछता है रूमी साहब दुआ फूकते हो ना इबादत फूकते एवं करके की फूकते हो की इबादत करते हो की मंगते हो वो कहिंदा भी मंगदा ये हाँ भी खुदाया एक तरस करी दुनिया की जिन्नी बदी है जिन्ने माड़े काम ने भैड़े काम ने कुछ काम ने बुरे काम ने जिन्ना कम्मां नूं करन तो बाद बंदे दे अंदर अपने च पछतावे लोकां दे विचों नफरत ईरखा दुआ सब पैदा हुंदा सब साड़े आउंदे सब तरह के सजावां मिलदियां खुदाया बस एक तरस करी इन्हां चों कोई काम मैं ना करा बस तरस कर दी कोई भी ऐसा काम मैं ना करा आ जिहड़ा जीवन होने आ इस किसे पासे नहीं लगना चाहिए इहदा कसवास भी नहीं लगना चाहिए इतों राखा बन गया अंदर एक विजन मिल गया मन का एक ख्याल खड़ा हो गया जिन्हें कहा ना बुरिया दे देश नहीं जाना ना बुरियाई दे हट ते नहीं विकना जाके ना जो मर्जी हो जाए जीवन विच बदी ते जड़ा कुचज कुसत ते कुमाते आ इहदे लई कोई थां नहीं ये सौदा खरीदने नहीं कदे जो मर्जी हो जाए इहनू साहब ने कहा राख लिए अपने जने आप ये तरस है उदा कर किरपा हर हर नाम दिनो बिनस गए सब सोग संताप सोग संताप सोग चोरा होंदा एक्चुअली वी कैन से गिल्ट ते संताप है गिल्ट विच्चों पैदा होने वाला जिहड़ा एक तरह दे नाल कॉन्सिक्वेंसेस ने गिल्ट अपने आप दे विच मतलब मन का पछतावा कह लो तो संताप जदों बंदे दे ख्यालां विच्चों उहदे जीवन विच हंडाना शुरू करदा हो संताप मेरे नॉन हैगे ने सज्जन स्टेट्स दे विच ते बीबी जी एज्ड हो गए काफ़ी पर काफ़ी यंग एज तो हार्ट का कुछ इशू आ गया हार्ट बीट दे विच घबरा इतने मैडिकल ट्रीटमेंट तुहानू पता है पूरी एफर्ट पाउंदे ने बड़ा यत्न किया उन्होंने पेसमेकर पा दिता मतलब जो कुछ भी कर सकते से कर दे गए अखीर कोई पिछोकड़ दे च फैमिली दे च कोई हार्ट डिजीज़ का इशू नहीं है लाइफ स्टाइल भी एवें का नहीं है हैल्थी इंडिविजुअल आ और वो चीज़ वधी जा रही एज भी वधी जा रही हौली हौली अखीर एज का काफ़ी एक पखवाड़ा निकल गया पर हुण वो होस्पिटलाइज ने तो होस्पिटलाइज होने के बाद मतलब दूजा बंदा 10 फुट दूर खड़ा होया महसूस कर सकता है भी बॉडी किवें शेक करती है हार्ट बीट कि मतलब जोर दे नाल चल रही है इस रूप दे विच बैड शेक करता इस हालत बनी पई डॉक्टर्स ने सारा कुछ उन्होंने बड़ा उन्हें किया सारा कुछ असी जिहड़ा हैगा रूल आउट कर दिता कुछ भी कम नहीं कर रहा हो की रहा अखीर बड़ा वैटरन डॉक्टर वो कहिंदा कोई गल नहीं उन्हें अपने साइकोलॉजिस्ट नूं भेजिया कहिंदे टॉक टू हर लेडी साइकोलॉजिस्ट सीगी वो कहिंदी यू नो ये सारा कुछ जिहड़ी तेरी बॉडी हंडा रही है ना ये कुछ एक ऐसे फल आ एक ऐसा मतलब ये सारा रिजल्ट आ समथिंग एल्स इज हैपनिंग इन योर माइंड अंटिल यू नॉट लैटिंग इट आउट इट्स नॉट गोना स्टॉप खैर रोन लग गए बड़ी बुरी तरह वो कहती प्लीज लैट इट आउट आइदर वे यू गोना डाई तेरा दिल ही फट जाना जिस हिसाब से तू लग गया है सारा कुछ हो रहा है खैर उन्होंने ट्रेनिंग होंगी उन्होंने वो कॉन्फिडेंस लिया उन्हें पता किया कि कोई बहुत वड्डा एक मिसहैप होया फैमिली च जिदा सिर्फ राज इहदे कोल है किसी कोल नहीं है एंड शी इज स्ट्रगलिंग विद दैट ये गिल्ट है अंदर वो कहती भी प्लीज़ लैट इट आउट वो कहती नो यू डोंट नो
सारा कुछ अपसाइड डाउन हो जाएगा, खत्म ही हो जाएगा सारा कुछ। वो कहती भी वैसे भी कल मुझे पता लगा कि देखना बाहरों फिर भी तो हो ही जाना, पर हूँ एटलीस्ट तू अपने जमीर ते बोझ पा के नहीं जाएंगे, जाना तो हूँ है ही है, तू दिस ही रहा चली जाएंगे हिसाब न। खैर उन्होंने किसी तरीके विश्वास लै लिया, उन्होंने हसबेंड ने बुलाया गया कोल बैठे, कहने लगे वी नैवर नो हाउ इज गोना रिएक्ट। खैर उन्हें जो बयान किया इट वॉज आउट ऑफ द ब्ल्यू, ही वॉजेंट थिंकिंग लाइक दैट एट ऑल, ओ माई गॉश व्हाट। इस तरीके खैर पर कमाल ये हुई जिवें उन्हें सारा कुछ बयान किया बॉडी वॉज टोटली काम राइट वे, हालांकि हालत सारी खराब हो गई, शी वॉज ऑल्सो क्राइंग वेरी बैडली आफ्टर दैट। They were actually discuss all that stuff to me with me, and they were saying that was actually the situation. But guilt jada aya wo santap le gaya hunda, te santap bhi edda ki banda soch bhi nahi sakda. Maharaj bayan karde jadon rakha ban gaya e sab to bachao ho gaya, kyunki now papan di mandi vikna jaake te na oda aun wala phal choli ch paina bach gaya. उदी बात की थी कि साहब ने राव दे पदे च गुण गोबिंद गावो सब हरजन राग रतन रसना आलाप, गोबिंद दे गुणा नू गाओ जिवें गा सकते हो। महाराज ने किवें बयान किया, गावै को तान होवै किसै कतान सौखा तरीका है, गावै को दात जाना निशान उदू सौखा तरीका है, गावै को गुण वडियाइया चार बड़ा वधिया तरीका है, गावै को विद्या बिखम विचार, गावै को साज करे तनखे। इत्थे क्या हरजन राग रतन रसना आलाप, बेशकीमती रागां दे नाल बेशकीमती चीज़ां दे नाल गाउणा ते करतार नूं है, उहदी स्तुति च मन नूं लाउणा ताकि मन दे विच वडियाइयां वस सकण। अगला बचन, कोट जन्म की तृष्णा निवरी राम रसायण आत्म त्राप, रसायण रस कैमिकल्स अगलैन कैमिकल्स ने सारे जो गल करदे आ इहदा इक रस है गले विच, उही बंदा बोल सकता है जिहदे चों रस आउंदा है, जिहड़ी चीज़ नहीं रस देंदी लंबा समा बोल नहीं सकता बंदा। जितों बोल के बंदे नूं चाह नहीं चढ़दा, बंदे नूं कोई खुशी नहीं महसूस होंदी, उदों उस शख्स नाल ते हैलो करने बंदे लई हार्ड हो जाती, गला ही सुक जाता उहदा। पर इह है रसायण रस आ जाणा। साहिब कहिंदे कि ऐसा नाम उहदा जपन दी जाच आई, कोट जन्म की तृष्णा निवरी राम रसायण आत्म त्राप, चरण गहे शरण सुखदाते गुर कै बचन जपे हर जाप। जदों मैं गुरु के शब्द दे सदका बचना दे सदका उहदा जाप जपन लग गया, इंज कह लो मैं उहदे चरण गहे मैं उहदे चरण फट ले, मेरी सांझ उहदे नाल पक्की हो गई। अंतरी लाइन है सागर तरे परम पै बिन से कहो नानक ठाकुर प्रताप, हे नानक ये ठाकुर का प्रताप आ कि मैं ये मोह माया का सागर तर गया, भाव मेर तेर विचों निकल के अपन दे सुरंग च रंगिया गया जिथे मैनू वह आपे आप दिसना शुरू हो गया। साहब रहमत करन इन आलमी अलाही कमी वाकां चो प्रेरणा मिले, असी गुरमतीए हो सकीए, इन्हीं बिनतियां नाल खिमा भुलां गलते ना चतारियो। अगला समा सिमरन दा है, आप उहदे नाल सांझ पाओ, मैनू इत्थे इजाजत देनी। सब प्रेम आवाज़ दे के कह देना जी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।